गाइस आज मैं गेम पे ऑनलाइन आके फालतू में बैठा ही था, तभी मेरा मन करता है गेम खेलने को, तो मैं सिंपली लोन लगाकर गेम को स्टार्ट कर देता हूँ। बट देखो तो मेरे सामने कौन आया है। गाइस अब तो गेम खेलने में बहुत मजा आएगा। ओ भाई नो इंटरनेट प्रैंक। भाई तुम मेरे सामने नो इंटरनेट प्रैंक करके बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। बट कोई ना मेरे भाई, आपकी मर्जी, आप जैसा भी यार पसंद करो। अबे सिट यार। ओ भाई मैक्स इमोट दिखा रहा है बंदा। अबे यार भाई अब तो इस बंदे का कुछ ज्यादा ही हो रहा है।